हेलो एवरीबॉडी, लेके आ गई हूँ अमेजिंग प्रोडक्ट मल्टी फंक्शनल लैपटॉप क्लीनिंग ब्रश, डिचेबल फोल्डेबल सिलिकॉन टिप मिनी ब्रश एंड फ्लॉकिंग स्पंज ब्रश के साथ में 4.2 रेटिंग के साथ में ये प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा 279 रुपीज का प्रोडक्ट है। और साथ ही साथ इसमें आपको 10 डेज की पूरी रिप्लेसमेंट पॉलिसी मिल रही है और फ्री डिलीवरी है। कस्टमर के रिव्यूज देख लेते हैं तो सभी ने 5 रेटिंग दी है। आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि प्रोडक्ट कितना बढ़िया है और कितने अच्छे से ये पैकेज्ड है। अगर आपको ये परचेज करना है, प्रोडक्ट पसंद आ गया है तो लिंक कम्युनिटी टैब में है। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू सून।